अगर इसे पी लिया ना तो सर्दी जुकाम हवा की तरह गायब हो जाएंगे। और दोस्तों मैं दावा देता हूं कि वीडियो को आप अंत तक देखते हैं तो आपका सर्दी जुकाम सिर्फ 2 ही दिनों में खत्म हो जाएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube चैनल नुस्खा टीवी पे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि कैसे आप अपने सर्दी जुकाम को बहुत ही तेजी से खत्म कर सकते हैं। और दोस्तों मैं दावा देता हूं कि अगर आप इस नुस्खे का इस्तेमाल करते हैं तो आपके सर्दी जुकाम बहुत ही तेजी से खत्म हो जाएंगे। दोस्तों आज हम आपको एक ऐसा नुस्खा बताने वाले हैं जिसको आप पीकर अपने सर्दी जुकाम को बहुत ही तेजी से खत्म कर पाएंगे। तो चलिए दोस्तों बिना टाइम गए आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे इस YouTube चैनल नुस्खा टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले, साथ ही साथ बाजू के बेल आइकन पर क्लिक करके हमारे से लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखें। तो चलिए दोस्तों डायरेक्टली शुरू करते हैं और आपको बताते हैं कि नुस्खा आपको कैसे बनाना है। दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं हम यहाँ पानी को गर्म कर रहे हैं और यहाँ जो हम सामग्री यहाँ इस्तेमाल में लिए हैं दोस्तों उन सभी सामग्री का हमको यहाँ इस्तेमाल में लेना है। यहाँ हमने जो चीज का इस्तेमाल में लेना है वो आपका नाम हम यहाँ बता देते हैं। यहाँ हमने लिया है दोस्तों ये है तुलसी का पत्ता। दोस्तों यहाँ आपको तुलसी का पत्ता का इस्तेमाल करना है। सबसे पहले आपको यहाँ पर कुछ इस तरीके से यहाँ तुलसी का पत्ता शुरू में डाल देना है और इसको अच्छी तरीके से उबलने देना है। देखिए कुछ इस तरीके से। अब यहाँ जो हम दूसरी चीज का इस्तेमाल करने जा रहे हैं वो है दोस्तों अदरक। आपको इस अदरक को कैसे इस्तेमाल में लेना है ये बताते हैं। आपको दोस्तों इसे अच्छी तरीके से पहले तो कूट लेना है। देखिए ये जो अदरक है आपको सबसे पहले इसे अच्छी तरीके से कूट लेना है। देखिए कुछ इस तरीके से आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों हमने अच्छी तरीके से इसे कूट लिया है। अब आपको यहाँ पर ये पूरा आप यहाँ देख सकते हैं दोस्तों हमने इसे अच्छी तरीके से यहाँ पर डाल दिया है। अब जो हम तीसरी चीज का इस्तेमाल करने जा रहे हैं वो है दोस्तों काली मिर्च। दोस्तों हम काली मिर्च का इस्तेमाल करने जा रहे हैं। आपको यहाँ पर पूरा काली मिर्च कुछ इस तरीके से यहाँ पर डाल देना है। अब जो है हम इस्तेमाल करने जा रहे हैं वो है दोस्तों लौंग। दोस्तों यहाँ हम लौंग का इस्तेमाल करने जा रहे हैं। आपको यहाँ पर 5 से 6 लौंग लेकर इस नुस्खे में कुछ इस तरीके से डाल देना है। अब जो हम अंतिम चीज का इस्तेमाल करने जा रहे हैं वो है दोस्तों गुड़। दोस्तों आपको यहाँ पर सेगा गुड़ कुछ इस तरीके से डाल देना है। ये धीरे धीरे पिघलता जाएगा। दोस्तों ये जब तक नुस्खा 1 कप ना बन जाए आपको यहाँ पर 2 गिलास लेना है और इसे 1 कप तक उबालना है जब तक ये 1 कप ना हो जाए। फिर दोस्तों आपको अच्छी तरीके से इसे छान कर अपने शरीर में इस्तेमाल करना है। आपको इसका रोजाना इस्तेमाल करना है। इसके इस्तेमाल से दोस्तों हमारा सर्दी जुकाम बहुत ही तेजी से खत्म होगा। दोस्तों ये नुस्खा बहुत ज्यादा कारगर है। इसको बहुत लोगों ने अपनाया और उन्हें बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिले। दोस्तों इसका रोजाना आप इस्तेमाल करो और नीचे कमेंट करके बताओ आपको इससे फायदा हुआ या ना हुआ। तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मिलता हूं आपसे इसी प्रकार के कोई नए नुस्खे टिप्स के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।